बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाजी गोट फार्म। ये देखें, कजला क्रॉस ब्रीड है हमारे पास कुर्बानी के लिए। ये 3 से 4 साढ़े 4 माह के बच्चे हैं, देख सकते हैं आप। अगर किसी दोस्त को चाहिए तो कॉन्टैक्ट नंबर ये सामने। शाजी गोट फार्म, चौकासम, डिस्ट्रिक्ट लिया। माशाल्लाह मुनासिब रेट में है, अच्छी ब्रीड है। देखें,